नमस्ते, शेफ महेंद्र वर्मा। मैं आज बनाने वाला हूँ हैदराबादी चिकन। ये थोड़ा बनाने में बहुत फर्क पड़ता, थोड़ा अच्छा भी लगता, बनाने में इजी भी होता। आज मैं बना के आपको देखा रहा हूँ। हैदराबाद चिकन बनने के लिए लाल मिर्ची पाउडर, वाइट पेपर पाउडर, गरम मसाला पाउडर, मैदा, नमक, अरोमेटिक पाउडर। इसका ये अरोमेटिक पाउडर ये ब्रांड तो अच्छा है, नहीं तो स्टॉक वाटर चिकन स्टॉक वाटर पाउडर डालना, ब्रात पाउडर, वो बहुत अच्छा लगेगा। अभी मसाला बनना में 2 स्पून लाल मिर्ची पाउडर, वाइट पेपर 3 स्पून, इसके बाद अरोमेटिक पाउडर 2 स्पून, ये अच्छा हेल्थ के लिए अच्छा है। गरम मसाला पाउडर 1 स्पून, नमक आधा स्पून, देखिए कितना चाहिए उतना डालना पड़ेगा। मैदा अभी इसमें 3 स्पून मैदा बनाना उसमें। इसको सबको अच्छा से मिला के मिक्सी में डाल के अच्छा से पाउडर करना। ये मसाला पाउडर तैयार हो गया। अभी ये बहुत फ़र्क भी पड़ता है, खाना में बहुत अच्छा लगेगा। अभी इसको उठ के अभी बनना में वो मसाला पाउडर करके रखना पड़ेगा। चिकन को ऐसा लंबा लंबा ब्रश को बोनस करके ऐसा लंबा लंबा कट करना। उसके बाद जिंजर गार्लिक पेस्ट, अंडा, नमक, मैदा, कॉर्नफ्लोर। अभी ये चिकन 200 ग्राम चिकन में अभी हम मैरिनेट करना पड़ेगा। उसमें थोड़ा से लहसुन अदरक पेस्ट उसमें मैं चिकन में मिला देना। थोड़ा से नमक, मसाला पाउडर खुद बनाया ना वो मसाला 2 स्पून डालना पड़ेगा। अंडा आधा आधा डालना पड़ेगा, एक ही नहीं डालना, आधा डाला तो ठीक होएगा। उसको अच्छा से मिला के इसको अच्छा से मैरिनेशन करना पड़ेगा चिकन को। इसको मिला के कम से कम 5-10 मिनट बाहर रखना पड़ेगा। उसका बाद उसमें मैदा 2 स्पून, सब टीस्पून यूज़ कर रहा हूँ। कॉर्नफ्लोर 2 स्पून, सब मिलके चिकन मसाला साथ अच्छा से मिलाना पड़ेगा। तो रखना बाद में तेल में चाहिए तो पानी भी डाल सकता, मैं नहीं डाला। ज़्यादा फ्राई नहीं करना, काला नहीं करना, तो अच्छा से फ्राई करके इसको निकाल देना। ये चिकन को ये चिकन फ्राई वाला लगेगा खाना। मसाला बना के रखना, वो मसाला नमक, घी, काजू, प्याज को ऐसा जूड़ी लंबा लंबा कट करना। ऐसा लंबा लंबा कट करना टाइम में तो अच्छा लगेगा चिकन साथ खाना में। अभी चाइनीज़ कढ़ाई लेना पड़ेगा, उसको गर्म होने बाद में घी कम से कम 20 ml डालना पड़ेगा। घी थोड़ा ज़्यादा रहना पड़ेगा। उसके बाद 5 ग्राम काजू, उसको ज़्यादा नहीं भून, ज़्यादा काला नहीं करना, थोड़ा से भूनना पड़ेगा। उसके बाद प्याज को डालना पड़ेगा। प्याज कम से कम 50 ग्राम रहना पड़ेगा। उसको अच्छा से इसको भूनना। चाहिए तो अब ज़्यादा भी डाल सकता, 100 ग्राम डाल सकता, लेकिन मैं 50 ग्राम डाला, थोड़ा कम करके डाला। उसको चिकन फ्राई वाला को ऐसे सीधा डालना पड़ेगा। प्याज को ज़्यादा नहीं भूनना, कम से कम 10 सेकंड बाद चिकन डालना पड़ेगा। चिकन डाल के थोड़ा ज़्यादा नहीं, आराम से भूनना पड़ेगा। उसके बाद मसाला पाउडर बनाया ना, वाइट पेपर, मिर्ची पाउडर, मैदा, अरोमेटिक पाउडर, नमक, गरम मसाला सब डालना। वो मसाला वो ये मेन है इसमें। वो थोड़ा अच्छा से कम इसको 30 ग्राम डालना पड़ेगा। वो मसाला ये मेन है, ये बहुत अच्छा लगेगा वो घी के साथ, वो बहुत अच्छा टेस्ट होता है। ये बहुत फ़र्क भी पड़ता है। थोड़ा से नमक डालना पड़ेगा। नमक डाल के अभी ये तैयार हो गया इसका। थोड़ा धनिया, हरा धनिया डालना पड़ेगा। चाहिए तो अब कड़ी पत्ता भी डाल सकता मैं, लेकिन कड़ी पत्ता नहीं डाला, कड़ी पत्ता भी डाल सकता है इसमें। अभी ये तैयार हो गया। ये खाना में बहुत अच्छा लगता। अब एक बार खाया तो बार बार खाने के लिए मन करता। थोड़ा सा ऊपर में घी डाला। अभी ये तैयार हो गया। आपको पसंद आए तो लाइक करो।